वेलकम टू द ऑटोहॉलिक्स। आज हमारे पास आई है मर्सिडीज़ GLC और उसके अंदर प्रॉब्लम है ये सीट का जो साफ्ट है वो टूट गया है पूरी तरीके से। मोटर जो है उसकी नीचे गिर गई है और उसका साफ्ट का जो ब्रैकेट है वो पूरा टूट गया है। तो ये साफ्ट कंपनी प्रोवाइड नहीं करती, कंपनी पूरा सीट बेचती है। तो हमारे पास ये प्लास्टिक पार्ट मिल जाएगा, प्लास्टिक का जो इसको हाउसिंग बोलते हैं। इससे सीट आगे पीछे नहीं होता है, ये खाली ये सीट को आगे पीछे मूवमेंट देता है। तो इसके लिए ये पूरा साफ्ट डालना पड़ता है। तो ये हमारे पास पूरा असेंबली मिलेगा। किसी को भी ये असेंबली चाहिए तो असेंबली मिल जाएगा, और किसी को भी ये काम करवाना है तो काम भी हो जाएगा। हम ये करते हैं रिपेयरिंग, तो इसका आज हम रिपेयरिंग करने वाले हैं। गाइस ये फिटिंग हो गया है, ये साफ्ट हमने फिट कर दिया है। ये जो पुराना साफ्ट है वो निकाल के इधर रखा है और ये फिटिंग हो गया, एकदम से कंप्लीट काम कर रहा है। सीट आगे जा रहा है, ये पीछे।